अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अजमल शाह तो तुम वेख रहे हैं अजमल टीवी हासिलपुर। जनाब आज फिर भाई से माशाल्लाह 7 दुंदे खस्सी बकरे जनाब लेके आए माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत और बिल्कुल ही इंतहाई मुनासिब रेट है। एक एक करके भाइयों मैं चेक करें ना। तो जिन्हें दोस्तों हाले तक अजमल टीवी सब्सक्राइब नहीं किया सारे चैनल सब्सक्राइब कर दियो, नाल घंटी दबाओ ताकि इस तरह की हर नवी वीडियो तुहाडे तक सब पहले पहुँचे। जनाब पहले नंबर पर भटोरा चेक करो माशाल्लाह, फुल साइज है जनाब, कद भी माशाल्लाह चंगा और कलर बहुत प्यारा जनाब। चेक करो पूछल बिल्कुल जनाब सीधा भी आ और नकौड़ा भी जनाब माशाल्लाह चेक करो कि बेहतरीन नकौड़े च खूबसूरत माशाल्लाह जानवर है, खूबसूरत मुँह जनाब ताज़ा दो दांदे आ मेरा भाई चेक कर लो। बाकी तो गारंटी उसी हार नोक साहब दी हार यानी कि ईद मुतल्ले कोई भी नोक साहब ऐब होवे ओदी जनाब मेरी जिम्मेवारी उसी हर तरह दी। ये जनाब आ गया पहले नंबर पर। और दूसरे नंबर जनाब है काला मक्खी जीना आ गया जनाब। चीज़ चेक करो कि माशाल्लाह किस तरह का जानवर है, मोटा ताज़ा बेहतरीन माशाल्लाह जानवर है जनाब। हमेशा अच्छी चीज़ा मुनासिब रेट अजमल गोट फार्म में जनाब मिलते हैं। तो उन्होंने कलर मैं चेक करा देव बिल्कुल बेहतरीन कलर है सू। और मुँह जनाब ताज़ा दो दांत होया खलोता माशाल्लाह, दो दांत होया खलोता जनाब, दांत कड्डी खलोता तो उन्हें अखा के सामने जनाब। ये जनाब आ गया दूसरे नंबर पर दुंदा ते खस्सी बकरा जनाब आ गया, बिल्कुल बेहतरीन जनाब चीज़ ने। यह चेक करो मेरा भाई। और तीसरे नंबर जनाब एक काला मक्खी चीना फिर आ गया जनाब माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा जनाब बकरा है। चेक करो मेरा भाई, एक एक ले सो तुम एक एक मिल जासी, अगर पूरी लाट ले सो पूरी लाट मिल जासी। अगर तुम अपने कारोबार से लवना चाहते हैं जनाब वो जैसे भी बेस्ट पे। यदा गला मुँह चेक कर लो, मोटा ताज़ा जनाब बकरा, मुँह दो दांदे आ वेखो जनाब, कोई यानी कि खीरा नहीं, कोई इस तरह का मसला नहीं, बिल्कुल बेहतरीन माशाल्लाह चीज़ा ने। ये 3 नंबर पर आ गया जनाब। और चौथे नंबर जनाब आ गया दो भाईयन जनाब माशाल्लाह, दोवें सेम कलर है जनाब, बिल्कुल बेहतरीन चीज़ है जनाब। ये भी दो दांत खस्सी जनाब, यदा कलर चेक कर लो बेहतरीन। चेक करो मेरा भाई और हर पॉइंट तसल्ली नाल चेक करो मेरा भाई, जेड़ी चीज़ उसी तुहानू चेक करा देने। ये दो दांत ये वेखो जनाब। ये आ गया जनाब चौथे नंबर पर दुंदा ते खस्सी जनाब बकरा आ गया 4 नंबर पर। और 5 नंबर जनाब है पठोरा आ गया दोवें भाई जनाब, पहला बकरा और ये बकरा जनाब दोवें भाई हिक्के बकरी के बच्चे ने जनाब। खूबसूरती चेक करो, लंबाई कद चेक करो, बेहतरीन है पिया जनाब। हर जानवर ने तुम चेक करना कि अजमल भाई किस तरह का जानवर चेक करा रही है। गला मुँह जनाब चेक करो, लंबे काने ने तो बिल्कुल बेहतरीन है पिया जनाब, मुँह पाठ। और जनाब ताज़ा दांत काट रही है, यानी एक दो भाई धुंधा होता दूसरा जनाब ये दांत काट रही है जनाब। बाकी दो दांत जिम्मेवारी से जनाब। ये आ गया 5वें नंबर से जनाब। चीज़ चेक करो मेरा भाई, बहुत ही प्यारी तो खूबसूरत जनाब चीज़ है भाई, लवण देवण का नसीब की गल। ये आ गया जनाब 5 नंबर पर काला मक्खी चीना जनाब, बेहतरीन पठोरा पे माशाल्लाह, बिल्कुल बेहतरीन मोटा ताज़ा एक्टिव बकरे पे बिल्कुल एक्टिव हैं। जेड़े शहर जा सो कार को पूरे पाकिस्तान च कोई भाई आते लवना चाहता जनाब, तहसील हासिलपुर ज़िला बहावलपुर हैड इस्लाम ने मेरा डेरा है। आते तुसी जनाब जानवर तसल्ली नाल चेक करके भी खरीद सकते हैं। ये चेक करो मोटा ताज़ा जनाब बेहतरीन जानवर है। ये मेरा भाई ये तसल्ली नाल चेक करो, यदा फेस भी जनाब चेक कर लो कि बेहतरीन जनाब फेस, मुँह दो दांद है जनाब। आ मेरा भाई चेक करो दो दांद। तो हकीकत है कि तुसी इस तरह के जानवर अगर मंडी भी आओ ना, खुद भी आते खरीदो ना, यकीन मान जाए इस रेट तुसी नहीं खरीद सकते ना जिस रेट तो मैं जानवर देवने। घर बह के तुसी तसल्ली ना मंगवा सकते हैं, कोई ऐसी गल नहीं, कोई परेशानी नहीं, टेंशन नहीं कि बाज़ दफ़ा को मसलात बन जाता। इंशाल्लाह हर तरह की जिम्मेवारी सी अजमल गोट फार्म हासिलपुर मेरा रिहायश है जनाब। और जनाब ये आ गया माशाल्लाह आखिरी नंबर पर खट्टा मक्खी चीना जनाब। चीज़ चेक करें 70 जानवर जनाब, मोटे ताज़े दो दांत और खस्सी की जिम्मेवारी सी जनाब, हर नोक साहब की जिम्मेवारी सी। कोई भाई आते लवना चाहता जनाब, तहसील हासिलपुर ज़िला बहावलपुर हैड इस्लाम तो मेरा डेरा जनाब। तुसी इन्हों अखा नाल तसल्ली नाल चेक करके भी खरीद सकते हैं। बाकी शर्त है कि तुहानू टोकन म्याना कराना पौंसी। कोई भाई भी जनाब जिंदा टोकन म्याना पहले आ जाता जनाब, जानवर उसे दे हो जाते हैं, क्योंकि बाद बड़ा मसला बनता सानू जनाब। जेड़ा भाई भी खरीदना चाहता जनाब टोकन बयाना जमा करावे, बाकी एक दो दिन बाद भी आवे थोड़े जानवर तो मिल जाए। गला मुँह चेक करो बेहतरीन है जनाब, सफ़ेद अखा च जनाब, दो दंद आ चेक करो मेरा भाई। ये जनाब 7 बकरा लाट है, रेट इन्होंने जिमें मर्जी मंगी रखी, लेकिन तुम जो भाई देवना इन्हों का वजन मैं दस देव कि जनाब उमें झूठ मार दे जिमें कोई मर्जी मारे। 40 42 45 ज़्यादा से ज़्यादा 45 किलो वाले बकरे जनाब, 40 तो होता है। तो जनाब इन्हों का 38 हज़ार रेट लगी सी, 38 हज़ार नंबर स्क्रीन पर व्हाट्सएप चाह रही।